साउथ कोरिया के एनिमल फार्म्स ने गवर्नमेंट को ही वार्निंग दी है कि अगर वो डॉग मीट बैन करते हैं तो वो कंट्री की कैपिटल सोल में 20 लाख डॉग छोड़ देंगे। रिसेंटली साउथ कोरिया की गवर्नमेंट ने डॉग मीट को बैन करने का प्रस्ताव रखा था, जिसके बाद डॉग मीट को ना ही खाया जाएगा और ना ही बेचा जा सकता है। बट इसकी वजह से कई एनिमल फार्म्स जो डॉग की फार्मिंग करते हैं और बूचर शॉप जो इस मीट को बेचते हैं वो गवर्नमेंट के खिलाफ हो गए हैं और सारे डॉग्स को सोल में छोड़ देने की वार्निंग दे रहे हैं। उनका कहना है कि इसकी वजह से कई फार्म्स को नुकसान होने वाला है। साउथ कोरिया में 2023 के अकॉर्डिंग 1600 डॉग मीट रेस्टोरेंट और 1150 डॉग फार्म्स हैं